नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं फार्म ट्रैक 60 EPI। ये लैंड फॉरेस्ट की 9 फटी सुपर सीटर पे चला हुआ ट्रैक्टर है। बिल्कुल भी RPM ड्रॉप नहीं कर रहा है। ये देख सकते हो आप। ये इसका काम देख सकते हो, सफाई ट्रैक्टर ये कितनी अच्छी सफाई कर रहा है। ये 9 फटी लैंड फॉरेस्ट की सुपर सीटर पे चला हुआ है। ड्रॉप नहीं कर रहा ट्रैक्टर, पूरा खुल के चला हुआ ट्रैक्टर। ये 9 फटी सुपर सीटर पे इसकी ट्राई ले रहे थे कि चल पाएगा कि नहीं चल पाएगा। ये थोड़ा आगे वेट कम है ट्रैक्टर पे। आप घर आए देख सकते हो सुपर सीटर की। बिल्कुल आगे पूरी घर है लेके चला हुआ है। बिल्कुल डंडा बैठ के देखेंगे अब। थोड़ा देर दो, थोड़ा देर दो। डंडा बैठोगे मड़ा लियो पुराने ये तले ने कर दिया जो कड़का मड़ा ले ऊपर नून दखल लगाता हूँ। डंडा आप देख रहे हो लोग, बिल्कुल पूरा बंद कर दिया डंडा इसका। लिफ्ट और नीचे कर रहे डाउन फैक्ट्री है। बिल्कुल नीचे करके देख दिया है अब की बार, और इसकी ट्राई लेके देखेंगे अच्छी। मार गए देखे ट्रैक्टर चालू कर दिया बिल्कुल उसी फाट के अंदर ये सरवार करते हुए। ये देख लो सफाई, देख लो आप ऊपर से करिए बिल्कुल। ट्रैक्टर ने क्या प्यारे आता वो ट्रैक्टर के आगे आप मटोड़ देख सकते हो दोस्तों। बिल्कुल पूरी तरह भगा रहा है ट्रैक्टर, ये देख लो। ट्रैक्टर में कोई धूमे की शिकायत नहीं है, बिल्कुल भी खुल के चला हुआ ट्रैक्टर। हमारी